जूली, तुम्हारे हसीन और नाजुक पैर इसे जमी पे मत उतारो वरना मैले हो जाएंगे। मैं तुम्हें दिलो जान से प्यार करता हूँ और तुम्हें अपनी महबूब बनाना चाहता हूँ। अरे पूरा पगलेटे हो कर, अरे मोहल्ला के लड़की को छेड़ते हो। इतना मार मारेंगे, इतना मार मारेंगे कि गन्ना चूसे के भी टाइम नहीं मिलेगा। अरे इधर आओ। आज के बाद अगर लोहानीपुर में नजर आ गया तो वही हाल करेंगे कि गाना गाते फिरोगे अगर झुलनिया में ढक। चली जब रोडवा पे मच जायला शोर हो, साथी संगतिया देखी हमरा और हो। अब चाहे जान जाई चाहे परान जाई, बाकी बढ़ल कदम न पिछुआला। निरहुआ रिक्शा वाला, निरहुआ रिक्शा वाला। सुनी, ई चीनी चटौला से भड़वा कम न होई। अगर रउआ के गोरखपुर जाइला तो बाकी भाड़ा पूरा लेम, समझ ली। सर भारत अभी मेरे साथ दीपक रिक्शा वाले हैं और लगातार मीडिया में ट्रेंड बने हुए। चलिए इनसे बात करते हैं। पहले कि आपका स्वास्थ्य कैसा है? जी ठीक ठाक है, थोड़ा दवा खाए हैं। बहुत देर से खड़े हैं तो चलिए पहले हम आज बैठ कर ही बात करेंगे। चलिए यहीं बैठ जाइए। यहीं बैठ के ना चलेगा। चलिए यहीं पर बैठ जाइए। अभी आपसे हम बैठ कर ही बात करेंगे ताकि और आपको स्वास्थ्य में कोई दिक्कत नहीं। ऊपर ही बैठ जाइए। चलिए, क्या लग रहा है कि अब तो रातों रात फेमस हो गए हैं? ये सब लोगों का प्यार है, पब्लिक का आशीर्वाद है बस। कैसा लगता है? अच्छा, ये अब बचपन में पहले आपने कहाँ तक पढ़ाई किया है? मैं ज़्यादा नहीं, वही 8वां 9वां पढ़ाई किया हूँ। 8वां तक पढ़ाई। उसके बाद में क्या किया? 8वां पढ़ाई करने के बाद उसके बाद पढ़ नहीं पाए। हाँ, उसके बाद पढ़ नहीं पाए। उसके बाद पटना के शहर में आए और रिक्शा चला रहे हैं बस। कब से रिक्शा चला रहे हैं? 20 साल हो गया। अच्छा, आपने 8वां तक पढ़ाई किया। जी। उस समय घर की स्थिति क्या ठीक नहीं थी? ना, घर की स्थिति ठीक नहीं थी। भाई था, 2 बहन था। हाँ, भाई को पढ़ाना, घर चलाना, बहन को शादी ब्याह करना बहुत बड़ा परेशानी था। उसका तो मजबूरन पढ़ाई छोड़ना पड़ा। हाँ, पढ़ाई छोड़ना पड़ा। यही कहानी है, जिंदगी कहानी यही है। हाँ। कितने भाई थे आप? कितने भाई? एक भाई है और 3 बहन था। एक बहन का डेथ हो गया, एक का शादी हो गया और एक अभी बची हुई है बस। उसके लिए आपकी शादी करने का कोई आप शादी किए? अब तो समय पार हो गया ना, हर चीज़ का एक समय होता है। किस मोड़ से? अच्छा, आप जिस समय रहे हुए तो उस समय आपको भी इच्छा हुआ कि हम शादी करें? हाँ, पूरा इच्छा था कि इच्छा तो शादी क्यों नहीं की? गरीबी के कारण घर का हालात, स्थिति, मजबूरी इंसान को क्या से क्या करवा देता है। गरीबी बहुत खतरनाक चीज़ होता है, कैंसर से भी घातक है। बस यही सब। अभी लगातार कोई ट्रेंड हो रहा है मिथुन दा के आवाज़ में कोई मिमिक्री कीजिए। हाँ, थोड़ा थीम तैयार कर लेते हैं मिथुन चक्रवर्ती की आवाज़ में। जूली नाम का लड़की है, मोहल्ला में आ रही है, जा रही है और सारे फिल्मी कलाकार उसके पीछे पड़ जाए प्रपोज करने के लिए, तो सिचुएशन क्या होगा सुना जाए। जूली जा रही है कोचिंग के लिए और सारे फिल्मी कलाकार उसके पीछे पड़ गया है, तो सिचुएशन क्या होगा वही मैं बताना चाहता हूँ। राजकुमार क्या कहेगा? मैं दे दीजिए हमको। जूली, तुम्हारे हसीन और नाजुक पैर इसे जमी पे मत उतारो वरना मैले हो जाएंगे। मैं तुम्हें दिलो जान से प्यार करता हूँ और तुम्हें अपनी महबूब बनाना चाहता हूँ, समझी? उसी लाइन में अमिताभ बच्चन भी है, वो क्या कहेंगे? वाह भैया वाह। अरे सुबह से लेकर शाम तक पान खा के जूली का इंतजार हम करते हैं और उसके पीछे तुम पड़े हो है? अरे ये हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। फिर उसी लाइन में पृथ्वीराज कपूर है। सलीम, यहाँ से दफा हो जाओ, जब तक मैं जूली को लाइन में नहीं ले आऊंगा मेरा नाम मुगल सम्राट नहीं। अशोक कुमार भी उसी लाइन में आ रहा है। चुक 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 रेलगाड़ी रेलगाड़ी रेलगाड़ी। बेटे याद रखो,
अगर किसी ने जूली की तरफ बुरी नजर से देखा तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं, याद रखो बेटे। उसी लाइन में राजा मुराद आ रहा है। अगर इस गली में किसी को चलना है तो एक बात याद रखना, मैं आखिरी बार समझा रहा हूँ, अगर इस जूली नाम की लड़की को छेड़ा तो मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। अब देव साहब, अरे कमाल की बात दिलीप कुमार, अरे कमाल की बात करते हो भैया। हमने तो रोज देखता हूँ कि जूली इसी रास्ते से जाती है और कुछ लफड़ा लोग ने छेड़खानी करते हैं। उसी लाइन में देव साहब हैं। जॉनी, ये जो जूली है ये रोज अपने घर के रास्ते से कोचिंग की ओर जाती है, लेकिन कुछ लोग इसे छेड़ते हैं, ये अच्छी बात नहीं है। उसी लाइन में अजीत है। रिलैक्स मोना डार्लिंग, सारी दुनिया मुझे लॉयन के नाम से जानता है, लेकिन मैं जूली को कभी नहीं छेड़ूंगा क्योंकि मुझे लोग मिमिक्री आर्टिस्ट कहते हैं। उसी लाइन में शत्रुघ्न सिन्हा है। खामोश, अगर किसी ने जूली को हाथ लगाया तो माँ कसम। थोड़ा गड़बड़ा रहे हैं भैया जी। शत्रुघ्न सिन्हा की आवाज में मिथुन चक्रवर्ती घुस रहा है, समझे ना। उसी लाइन में लालू यादव हैं। अरे पूरा पगलेटे हो कर, अरे मोहल्ला के लड़की को छेड़ते हो, इतना मार मारेंगे, इतना मार मारेंगे कि गन्ना चूसे के भी टाइम नहीं मिलेगा। अरे इधर आओ। आज के बाद अगर लोहानीपुर में नजर आ गया तो वही हाल करेंगे कि गाना गाते फिरोगे, आगे झुलनिया में धक्का। बहुत थक चुके हैं, कोशिश कर रहे हैं। एक सेकंड। उसी लाइन में मिथुन चक्रवर्ती है। और आप लोग को मालूम है कि जूली तो जॉनी को ही मिलती है। तो मिथुन चक्रवर्ती कैसे प्रपोज करेगा? अरे वाह वाह जूली वाह, अरे क्या दिखती हो, क्या चलती हो। अरे अपन तेरे लिए 20 साल इंतजार किया और मिली भी तो इस अवस्था में। आई हेट यू जूली, आई हेट यू। अच्छा एक सवाल, मनीष तो भैया मोबाइल दिए हैं? हाँ दिए हैं भैया जी। मोबाइल वो वही बड़ा वाला सैमसंग का दिए हैं, करीब वही। पूरा पैसा वहीं पेड किया? हाँ पूरा पैसा पेड किए हैं। हाँ वो तो बोलबे किए, वीडियो देखेंगे कि लिया चलिएगा दुकान में, आज हम आपको एक मोबाइल दिलवाते हैं। वीडियो देखे होंगे, ये वाला मोबाइल होगा, इसको सिम उम डाल के मोबाइल दिए होंगे, सेल्फी लिए होंगे। मोबाइल कहाँ रखे हुए? वो एक सहपाठी को दिए, बहुत सारा फोन आ रहा है ना, तो दिक्कत हो रहा है। हाँ इसीलिए, इसी की वजह से। हाँ रखने के लिए दिए हैं। आने से पहले मैं अपना भैया जी को मैं निराश नहीं करूँगा। जो सॉन्ग मैं सबको गा के सुना रहा हूँ, आपके लिए भी गाऊंगा। और शायद हो जाए किसका, आपका है, ताकि लोग ऐसा भारत, यानी भारत से मुझे प्रेम है, इसको पकड़िए ना। भारत से मुझे बहुत ज़्यादा प्रेम है क्योंकि आई लव इन इंडिया। तो मैं वो अपना सॉन्ग गाना चाहता हूँ। जो लोग कह रहे हैं कि सॉन्ग आपका अच्छा चल रहा है, तो मैं गा के सुनाना चाहूँगा। चली जब रोडवा पे मच जायला शोर हो, साथी संगतिया देखी हमरा और हो। अब चाहे जान जाई चाहे परान जाई, बाकी बढ़ल कदम न पिछुआला। निरहुआ रिक्शा वाला, निरहुआ रिक्शा वाला। सुनी, इस चीनी चटौला से भड़वा कम न होई। अगर रउआ के गोरखपुर जायला तो बाकी भाड़ा पूरा लेम, समझ ली।